एकोनाइट और बेलाडोना और इसके अलावा एक ज़्यादातर यह, यही दो दवाएं थीं जो मुझे याद हैं एकोनाइट और बेलाडोना को गुर्दे की दर्द में अगर हज़ार ताकत में पंद्रह मिनट के वक़े से दिया जाए तो बहुत जल्दी फ़ायदा पहुंचता है एक दफ़ा शफी अशरफ साहब मरहूम नाजिल मजामा थे उनको गुर्दे की तकलीफ हुआ करती थी उन्होंने मुझे बताया कि मैं मिलने गया हुआ था मुस्लिम माउद ने मैं मुझे दर्द का गुर्दे के दर्द का दौरा हुआ तो मुझे ये दो दवाएँ मंगवा कर दीं एक्नाइट और बलडोना और हज़ार ताकत ने कहा पंद्रह मिनट के वक्फे से खाओ दो खुराकें खाई मेरी तबीयत ठीक हो गई मैंने फिर और मरीज़ों पर भी इस्तेमाल कहीं खुदा के फल से काफ़ी फ़ायदा पहुंचा, लेकिन आंखें बंद करके के इस्तेमाल करना चाहिए बेलाडोना में एक ख़ास ये पाई जाती है एकोनाइट की तरह ये भी अचानक आता है और अगर ठीक हो तो अचानक बीमारी दफा हो जाती है लेकिन बेलाडोना में खौफ नहीं होता एक किस्म की गनूदगी और सी पाई जाती है एक्नाइट में खौफ होता है इसलिए चूंकि गुर्दे की अचानक दर्द से में खौफ का अनसर भी पाया जाता है और अचानकपन भी है इसलिए दोनों दवाएं मिलकर अच्छा असर दिखाती हैं लेकिन एक शर्त है अगर गुर्दे की दर्द को गर्मी से आराम आता हो तो फिर बेलाडोना कोई फ़ायदा नहीं देगी क्योंकि बेलाडोना गर्मी से भड़कती है जब आप किसी हिस्से पर मरूफ हिस्से को गर्म करें तो वहाँ खून दौरा करता है ना जहाँ जहाँ कोई चोट लगी हो वहाँ टकोर करेंगे तो खून और ज़्यादा दौरा करेगा फुंसियाँ फोड़े पकाने के लिए आप टकोर करते हैं और वो जो डॉक्टर या हकीम टकोर का कहते हैं वो इसी है कि जहाँ फुंसी निकल रही है वो पक नहीं रही उसको बार बार गर्म करेंगे तो आहिस्ता आस्ता वो, वो खून के दौरे की वजह से पक जाएगी फिर घुआजनी का इलाज एक बचपन में हम किया करते थे फ़ायदा देता था कि उंगली रगड़ के गर्म करके घुआजनी पे लगाते रहो तो वजह इसके पाँच छः दिन में पके वो एक दो दिन के अंदर पक जाती थी तो पकने के साथ का ताल्लुक दरअसल दौरान खून के तेज़ होने से है जितना ज़्यादा खून वहाँ पहुँचेगा सूरत के साथ उतना जल्दी बीमारी के साथ मुकाबला करके उसे मकलूब करेगा तो बेलाडोना का अपना मिजाज है कि खून किसी हिस्से की तरफ वैसे ही दौड़ दौड़ पड़ता है और वहाँ इजमा कर जाता है सर दर्द हो तो सर फटा जाता है दर्द से और सारे चेहरे सारे पे आप सुर्खी सी देखेंगे गैर मामूली तनाव पैदा हो जाता है और हल्की सी चोट से हल्की सी आवाज़ से भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ बढ़ जाती है इसलिए मरीज़ चाहता है कि ज़रा भी कोई आवाज़ पैदा ना हो कोई शोर ना आए क्योंकि उससे दौरान खून पहले बढ़ा हुआ होता है उसमें जब तमबुज पैदा हो तो वो तकलीफ़ पहुँचाता है अब ऐसे मरीज़ को जिसका खून जिसमें पहले ही खून का दबाव एक तरफ हो गर्मी पहुँचाएंगे तो नुकसान पहुँचेगा बाज़ गुर्दे की बीमारियों में तकलीफ़ों में गर्मी नुकसान पहुँचाती है इसलिए वहां ठंड सर्दी आराम देती है जहां सर्दी आराम दे वहां बेलोडोना काम करेगा जहां गर्मी आराम दे वहां मैग्नीशिया फॉस काम करती है इसलिए इसको याद रख लेना चाहिए अगर किसी एक मरीज था उसको मैंने बेलोडोना दी तो उसको कोई फायदा नहीं एक्ना बेलोडोना कोई फायदा नहीं हुआ दो दफा इस तरह हुआ हमारे लुकमान मेरा जो हमारे जो मेरा दामाद भी है मेरा भतीजा भी है इनको तकलीफ़ हुई थी जब हम पीछे दौरे पे आए थे यहाँ आपके यहाँ से यही हुई थी फ्रांस में ही और बड़ी सख्त तकलीफ हुई थी रस्ते में भी फिर यहाँ आकर भी हुई तो उनको मैंने पहले एकोनाइट और बेलाडोना एक हज़ार में उसी तरह दिया जैस उनके अब्बा यहाँ से सुना हुआ था लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ फिर मुझे ख्याल आया कि इनको गर्मी से तकलीफ बढ़ती है इसलिए मैंने उनको मैकफॉस ऊंची ताकत में और उसके साथ एक और दवा कॉलोसिंस वो बाद में जिक्र करूंगा क्यों वो मिलाकर दी तो डॉक्टर आया बाद में लेकिन उस तो तक ठीक हो चुके थे और फिर ज़रूरत नहीं पड़ी उसने नुस्खा भी लिख दिया लेकिन बिल्कुल बेकार था वैसे ठीक ठाक हो गया फिर अल्लाह के फिर से। वहाँ जाके भी इस इस दवाओं से अलग से ठीक रहे तो एकोनाइट में भी अचानकपन है और उसमें भी ज़रा शिद्दत पाई जाती है खून के दबाव की बेलाडोना में बहुत ज़्यादा पाई जाती है इसलिए ये दोनों दवाएं मिलकर काम करेंगी जहाँ खून का दबाव ज़्यादा हो और गर्मी तकलीफ़ देती हो जहाँ खून का दबाव कम हो और सर्दी तकलीफ दे वहाँ ये काम नहीं करेंगे समझ गए हैं बात बिल्कुल